फ्रेंड, आप सब कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। आज जो घर से आया है टिफिन, उसमें ये चने की दाल है, करेला की सब्जी है और जो पापड़ है, चावल है, उसके बाद जो है सलाद। ये देख रहे होंगे घर से टिफिन जो आता है हमारा, इसी तरीके से खाना आ जाता है घर पे। अगर कभी मम्मी नहीं है तो हम खुद स्वयं से बना लेते हैं, क्योंकि ज़िंदगी में स्वयं अकेले सब कुछ करने चाहिए। ये नहीं है कि कोई नहीं है तो हम खाना नहीं बना सकते, बीवी नहीं है हमारी तो हम खाना नहीं बना सकते। सब कुछ कर सकते हो आप। स्वयं अपना काम स्वयं करें और बढ़िया खाते रहें, एंजॉय करें। ज़िंदगी में कुछ नहीं रखा, अपने ऊपर भी खर्च करें कुछ, और हमेशा मस्त रहें। बाय।